मेरे दोस्त पर नकली चिंगम वाला प्रैंक। चिंगम चाहिए? हाँ, वो लड़कियों जैसा चिल्लाया। ऐशो फ्लिप, ये लो। बढ़िया। फंस गया। पापा चिंगम चाहिए? लाओ। वो बुढ़ा तो क्या भागता है। चिंगम चाहिए? नहीं रहने दो, तुम मुझे बेवकूफ नहीं बना पाओगे। प्रॉमिस, ये नॉर्मल चिंगम है। सुनो, अगर सब लाइक और सब्सक्राइब करें तो तुम्हें ये लेनी होगी। मैं देख रहा हूँ। शायद उन्होंने कर दिया। देखा, ये असली वाली है। क्या मुझे